माय चैनल। तो आज हम रिव्यू करने वाले रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। भाई अनिकेत भाई मेरे साथ। अनिकेत भाई कैसे हो? बढ़िया। इसके पहले हिमालयन का रिव्यू किया हम लोग ने, तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अगर किसी को रॉयल एनफील्ड हिमालयन परचेज करनी है तो एक बार आप जाके वो वीडियो देखो। फर्स्ट टाइम रिव्यू करो, सॉरी सेकंड टाइम। फर्स्ट टाइम रॉयल एनफील्ड हिमालयन BS6 किया था, सेकंड टाइम अभी रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 करेक्ट। राइट। हिमालयन 411 सीसी। तो अगर किसी को क्लासिक या रॉयल एनफील्ड या कोई भी बाइक परचेज करनी है तो डिस्क्रिप्शन में डीलर का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो अब बात करते हैं रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 के बारे में। भाई थोड़े डिटेल्स बताओ। BS4 से BS6 में पहले बाइक क्यों आई, मेरे को इसका डिटेल्स बताओ। ये वही बात है जो एमिशन नॉर्म्स अभी चेंज हो गए, जो गवर्नमेंट ने रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं पोल्यूशन कंट्रोल को लेकर। ओके। तो हम लोग थे भारत स्टेज 4 में। ओके। तो अभी हम अपग्रेड होके सीधा BS5 नहीं तो BS6 में अपग्रेड हो रहे हैं। तो ये बात ये जस्ट रॉयल एनफील्ड के लिए नहीं, ओवरऑल सब ब्रांड्स के लिए? सभी ब्रांड के जो मैन्युफैक्चरर हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में, ओके, सबके लिए ये मैंडेटरी हो गया है। ओके। तो अगर हम चेंजेस की बात करेंगे तो क्या चेंजेस हुआ है BS4 से BS6 में? रॉयल एनफील्ड में अगर ये पर्टिकुलर मॉडल की अगर बात करें क्लासिक 350 की, ओके, तो ये जो अर्लियर अपना वर्जन था BS4 वर्जन, उसमें कार्बोरेटर इंजन हुआ करता था। ओके। तो अभी इसमें जो है इसमें फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी दी गई है। ओके। तो बेसिकली जो कार्बोरेटर इंजन जो पोल्यूशन क्रिएट करता था वो ये फ्यूल इंजेक्टेड इंजन पोल्यूशन क्रिएट नहीं करेगा। ओके। इसमें भी आप देख सकते हो एडिशनल इसमें कैटालिटिक कन्वर्टर दिया हुआ है बेंड पाइप पे। ओके। जो कि पहले सिर्फ एग्जॉस्ट में हुआ करता था। करेक्ट। तो अभी 2 कैटालिटिक कन्वर्टर इसमें काम कर रहे हैं, तो पोल्यूशन कंट्रोल भी उसमें उतना ज़्यादा है। ओके। और अगर हम कोई और एडवांस अगर चेंजेस की बात करेंगे BS4 से BS6 में, तो थोड़ा मुझे डीप में बताओ क्लासिक 350 के बारे में। वही जो मेजर चेंज वही है, कार्बोरेटर से फ्यूल इंजेक्शन हो गया है। और आप यहाँ पे बेंड पाइप पे और एक चीज़ देख सकते हैं, ये जो O2 सेंसर आप देख रहे हैं। ओके। अगेन ये भी कंट्रोल करता है पोल्यूशन जो भी डेंजरस। ये हिमालयन में भी है या जस्ट हिमालयन में भी है? ओके, हिमालयन में थोड़ा अंदर रहेगा आई थिंक सो। हाँ, वो भी बेंड पाइप पे दिया हुआ है। एक्चुअली फ्यूल इंजेक्टेड जितने इंजन है रॉयल एनफील्ड के, सब में वो O2 सेंसर दिया हुआ है। ओके। यस। तो उसके अलावा कुछ और चेंजेस है? ABS वगैरह इसमें पहले से था या इसमें डुअल चैनल ABS ऑप्शन पहले से ही था। ओके। इसमें अभी आप ये पर्टिकुलर मॉडल की बात करेंगे, ये क्लासिक 350 EFI स्टिल्थ ब्लैक है। ओके। जो स्टिल्थ ब्लैक अर्लियर 500 वर्जन में सिर्फ आता था। ओके। तो ये कलर तभी 350 में मौजूद नहीं था। ओके। BS6 आने के बाद ये कलर जो है, ये पर्टिकुलर कलर मैट जो फिनिश आपको दिख रहा है स्टिल्थ ब्लैक, ओके। तो ये भी अभी आपको ऑप्शन अवेलेबल है 350 सीसी में, अलॉन्ग विथ अलॉय व्हील्स एंड ट्यूबलेस टायर्स। अलॉय व्हील्स पहले नहीं था? पहले क्लासिक के किसी भी मॉडल में नहीं आता था। और ट्यूबलेस टायर? अभी ट्यूबलेस टायर ये फर्स्ट टाइम BS6 वर्जन में क्लासिक 350 में आया हुआ है। अलॉय व्हील्स और ट्यूबलेस। पहले आप अगर देखेंगे तो थंडरबर्ड X 350 जो मॉडल था उसमें ये सिर्फ अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर के ऑप्शन थे। ओके। बट अभी BS6 में क्लासिक 350 में आपको स्टिल्थ ब्लैक और गन मेटल ग्रे, ये जो 2 कलर है उसमें ट्यूबलेस टायर एंड अलॉय व्हील्स का ऑप्शन रहेगा। बेस्ट है। और उसके अलावा कुछ चेंजेस भी जैसे ताकि उसका कुछ बढ़ाया उन लोगों ने? नहीं, कोई ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, बस ये पर्टिकुलर कलर में स्टिल ब्लैक में थोड़ा ग्राफिकल टच दिया हुआ है, रेड ग्राफिक्स वगैरह। थोड़ा बताओ ग्राफिकल टच। ये जो रेड ग्राफिक्स वगैरह आप दिख रहे हैं। ओके। और कौन से कलर में लॉन्च किया है उसने क्लासिक 350? अभी जो हमारे एग्जिस्टिंग कलर थे वो कलर है ऑलरेडी क्लासिक 350 में। ओके। उसके अलावा जो 500 में कलर आता था, जैसे मैंने बताया स्टील ब्लैक और क्लासिक क्रोम, ओके, जो कि सिर्फ 500 में अवेलेबल हुआ करता था, क्लासिक क्रोम ब्लैक, ओके, वो भी आपको अभी 350 ऑप्शन में अवेलेबल होगा। बेस्ट है। और अगर हम बाइक के ऑन रोड प्राइस की बात करेंगे तो करंटली नवी मुंबई में क्या चल रहा है इसका ऑन रोड प्राइस? BS4 से जब अपग्रेड हुआ है, ऑब्वियसली फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी आ गया, तो गाड़ी का प्राइस हर एक मॉडल में 7 से 8 हज़ार से लेकर 10,000 तक इंक्रीज हुआ है। वो जस्ट रॉयल एनफील्ड नहीं, ऑलमोस्ट सभी ब्रांड्स में हुआ है। यस। ये स्टील ब्लैक की अगर बात करें तो अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर होने की वजह से इसका ऑन रोड कॉस्ट 2,14,000 तक होगा। ओके। और अगर हम फाइनेंस की बात करेंगे तो फाइनेंस की फैसिलिटी भी अवेलेबल है? मिनिमम क्या डाउन पेमेंट में आपकी कार बाइक मिलेगी? मिनिमम आप इसमें सेम 35-40,000 तक डाउन पेमेंट कर सकते हो। और अगर हम फाइनेंस की बात करेंगे तो कौन सा बैंक अच्छा रहेगा, मतलब कौन सा बैंक अच्छा रहेगा आप मत बोलना, बट कौन सी बैंक की फैसिलिटी अवेलेबल है करंटली यहाँ पे? और मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट? HDFC है हमारे पास, IDFC फर्स्ट है। ओके। HDFC क्या इंटरेस्ट रेट दे रहा है? वो वही 7.5 तक देता है। तो अगर किसी को 2 लाख के ऊपर, मैं अगर गलत
बोल रहा हूँ तो मुझे बीच में रोकना। अगर 2 लाख के ऊपर अगर कोई बाइक परचेज करना चाहता है तो HDFC बैंक मेरे को करंटली पता है जो 7.5 या 7.2 इंटरेस्ट रेट देता है, जो फ्लक्चुएटिंग रेट पे, करेक्ट? फ्लैट रेट होता है। फ्लैट रेट है, फ्लक्चुएटिंग नहीं है, फ्लैट रेट होता है। फ्लैट रेट है। तो अगर किसी को परचेज करना है तो आप एक बार आओ यहाँ पे विजिट करो, और अगर आपको लोन के बारे में डिटेल्स में जानना है तो आपको अच्छे से बैंक के एग्जीक्यूटिव भी बता सकते हैं। यस। इसके अलावा कुछ फीचर्स है क्या बाइक में? कुछ 1-2 नए फीचर्स है आपको बताना चाहूँगा मैं BS6 के बारे में। जैसे कि आप ये इग्निशन स्विच ऑन करोगे, ओके, तो BS4 व्हीकल्स में हुआ क्या करता था, ये जो लैम्प था ये फुल टाइम ऑन हुआ करता था। करेक्ट तो करेक्ट। अभी करंटली इसमें जो छोटा पार्किंग बल्ब है वो वही चल रहा है, जबकि इंजन बंद है। ओके, बट अगर आप जब इंजन उसका ऑन करोगे, इंजन स्टार्ट करो एक बार, स्टार्ट करोगे तो ये उसका लैम्प ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। ओके। तो पहले कंटिन्यूसली लाइट चलती थी, बट अभी जस्ट डीम लाइट चलेगी। हाँ। और उसके बाद जब हम बाइक ऑन करेंगे तो फुल लाइट होगी। Yes, yes. तो ये हिमालयन के लिए या हिमालयन के लिए ये क्लासिक मॉडल में दिया हुआ कि है, दूसरे मॉडल्स के लिए नहीं है? हिमालय में वो अपना जो मेन पहले से था वही रहेगा। ठीक है। उसके अलावा और एक चीज़ बताऊंगा, जैसे आपका व्हीकल अगर साइड स्टैंड में लगा हुआ है, ओके, तो अगर आपका इंजन ऑन है तो अपना बाइक बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगा अगर साइड स्टैंड लगा हुआ है। ओके। तो ये मतलब हिमालयन में था पहले से, करेक्ट? हाँ, हिमालय क्लासिक में नहीं था? क्लासिक में नहीं था, क्लासिक 500 में हुआ करता था, बट ये अभी 350 में भी आ चुका है। बेस्ट है, मतलब अच्छा है ना। अगर स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर की तरह हो गया। करेक्ट करेक्ट। ये सुपर बाइक्स वगैरह में होता है, और हिमालयन BS4 में भी था। Yes. तो इसमें तो काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी है। Yes, yes. उसके अलावा कुछ और अगर चेंजेस किए रहे? कोई और कैसे कोई मेजर चेंजेस है नहीं कुछ अगर आई मीन जो गेयर वगैरह गेयर सिस्टम है, तो उसमें पहले 5 गेयर थे या अभी भी 5 ही? अभी भी 5 गेयर है उसमें, तो कुछ उसमें भी चेंजेस नहीं हुआ है? नहीं। और बाकी सब अगर कलर्स की बात करेंगे तो ये कलर ही नहीं हुआ है, बाकी जो पुराने कलर है वही है। पुराने कलर अभी भी एग्जिस्ट है, और उसके अलावा जो 500 में 2 कलर थे ये अभी 350 में आ चुके हैं। ओके। और ब्लैक और क्रोम आ गया। ओके। और थंडरबर्ड मॉडल जो पहले हिमालयन का हुआ करता था, अभी वो करंटली है या डिसकंटिन्यू हो गया है? थंडरबर्ड जो क्रूजर वर्जन था, Okay. वो अभी फिलहाल तो डिसकंटिन्यूड है, ओके। बट फ्यूचर में वो जरूर आने वाला है। तो BS6 में रॉयल एनफील्ड ने कौन सी बाइक लॉन्च की? जैसे हिमालयन हो गया, Yes. क्लासिक हो गया, क्लासिक 350, उसके अलावा क्या लॉन्च किया है रॉयल एनफील्ड ने? करंटली रॉयल एनफील्ड ने सबसे पहले तो क्लासिक लॉन्च किया है, उसके बाद में हिमालयन लॉन्च किया हुआ है, ओके। और अपना इंटरसेप्टर कॉन्टिनेंटल GT वो भी लॉन्च हो चुका है BS6 में? BS6 में। ओके। यस। बस ये 3 बाइक ये है? अभी उसके बाद अभी ये जो बुलेट अपना स्टैंडर्ड मॉडल आता था, ओके। बुलेट इलेक्ट्रा हो गया, ये सारे मॉडल भी, और थंडरबर्ड X हो गया। Okay. तो ये सारे मॉडल्स भी आने वाले कुछ महीनों में जरूर यहाँ पे लॉन्च होने वाले। ओके। अगर हम ये बाइक के वेटिंग पीरियड की बात करेंगे तो मिनिमम अपने यहाँ पे कितना वेटिंग पीरियड है बाइक के लिए? क्योंकि क्लासिक आई थिंक सो बहुत सेल होने वाली बाइक है रॉयल एनफील्ड की, हिमालयन से ज़्यादा क्लासिक, इंटरसेप्टर से भी ज़्यादा क्लासिक का ही सेल ज़्यादा है। Yes, मेरे नॉलेज के हिसाब से, अगर मैं गलत हूँ तो आपको। नहीं, क्लासिक इज द मोस्ट सेलिंग मॉडल ऑफ रॉयल एनफील्ड जब से ये मॉडल मौजूद है। ओके। यस। तो वेटिंग पीरियड क्या है ये बाइक के लिए? वेटिंग पीरियड अभी फिलहाल वैसे कुछ खास वेटिंग है नहीं, आप बुक करने के बाद डिपेंड करता है आप कैश परचेस कर रहे हैं, फाइनेंस कर रहे हैं। ओके। तो कैश परचेस होगा तो बुकिंग करने के बाद मैक्सिमम 10 to 15 डेज में आपको व्हीकल अवेलेबल हो जाता है, ओके। विद रजिस्ट्रेशन एंड एवरीथिंग। ओके। और अगर डाउन पेमेंट की बात करेंगे तो आपने पहले ही क्लियर किया कि 30 से 40,000 का डाउन पेमेंट Yes. पे करके आप बाइक परचेस कर सकते हो। Yes. और रेट ऑफ इंटरेस्ट 7.2 7.5। यस। और उसके अलावा अगर कुछ आप कवर करना चाहते हो या अगर आप कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो आप बोल सकते हो। इन्फॉर्मेशन अभी इसके बारे में ये है कि कार्बोरेटर से अपग्रेड होके ये अभी फ्यूल इंजेक्शन में हुआ है। ओके। तो जब आप ये मोटरसाइकिल अगर आपने क्लासिक BS4 राइड किया हुआ है और अभी अगर आप BS6 राइड करते हो तो उसका इनिशियल पावर पिकअप में जो था डिफरेंस वो आपको इसमें डेफिनेटली पता चलेगा। और BHP वगैरह, जैसे BHP तो पावर एंड ऑल होता है, वो कुछ चेंजेस नहीं है ना, वो सेम ही है ना? सेम बस थोड़ा BS6 हुआ है तो थोड़ा बहुत आपको फील आएगा। यस। तो इसमें इनिशियल पावर पिकअप जैसे फ्यूल इंजेक्शन होने की वजह से इसमें ज़्यादा आपको फील होगा, इनिशियल पावर ज़्यादा होगा इसमें। ओके ओके। तो जैसे आप थ्रॉटल करेंगे वैसे आपको इंजन रिस्पॉन्स करेगा। करेक्ट करेक्ट। और इसका सर्विसिंग एंड ऑल का भी सेम ही है? सर्विस शेड्यूल भी सेम ही रहेगा जैसा पहले था वैसा ही है? यस यस। ओके। बाकी बस इतना ही है? बस इतना ही। ठीक है। तो यही था गाइस रॉयल एनफील्ड क्लासिक के बारे में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ गई तो इस बात के लिए तो लाइक करो। अनिकेत ने इतना डिटेल बताया, उसके लिए तो अनिकेत एक बार वीडियो को लाइक करने बोल दे। यस, प्लीज़
फहद भाई को सपोर्ट करिए, फहद भाई के वीडियोस काफ़ी अच्छे होते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करिए। और ये मेरा सेकंड रिव्यू है, जैसे मैंने पहले रॉयल एनफील्ड हिमालयन के बारे में बनाया था, ये क्लासिक के बारे में। तो अगर आपको और ऐसे वीडियोस चाहिए, कार के हो गया, बाइक के हो गया, रिव्यू के बारे में बोल रहा हूँ, जैसे मैं यूज्ड बाइक की वीडियो बनाता हूँ, तो अगर आपको कार रिव्यू, बाइक रिव्यू चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, मैं ट्राई करूँगा आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मुझे पता है ये लाइन में थोड़ा कच्चा हूँ, मुझे नहीं आता रिव्यू करने के लिए, बट जितना हो सके मैं मेरी तरफ से बेस्ट दे रहा हूँ। और थैंक्स अनिकेत वंस अगेन मुझे इतना टाइम देने के लिए और बाइक के बारे में डिटेल्स बताने के लिए। थैंक्स अनिकेत। तो गाइस चलो फिर मिलते हैं इसी कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। और हाँ, याद से मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, दूसरा चैनल है मेरा फहद कार बाजार करके, तो वो चैनल पे भी थोड़ा सपोर्ट दिखाओ। लव यू ऑल।